हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। बाइक चेक कर सकते हो, हीरो की स्प्लेंडर प्लस और कार्बेटर वाला मॉडल है। चेक कर सकते हो अभी कार्बेटर। और इसके अंदर दिक्कत क्या है, इसके अंदर दिक्कत है कि अनइवन साउंड आ रहा है। वो किस चीज़ का साउंड है वो मैं स्टार्ट करके बताता हूँ आपको। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बाइक को। ये साउंड चेक कर सकते हैं आप अभी। ये साउंड किस चीज़ का है आप चेक कर सकते हो। साउंड अनइवन साउंड आ रहा है इसका। और ये साउंड है साइलेंसर का। साइलेंसर के अंदर क्या दिक्कत हो रही है ये चेक कर सकते हो। ये दोनों बोल्ट खुल चुके हैं इसके, ये चेक करो। और साइलेंसर पैकिंग भी इसकी ख़राब हो चुकी है। मैं चेक करवाता हूँ आपको। ये इसके अंदर चेक कर सकते हैं आप। ये चेक, ये साइलेंस पैकिंग ख़राब हो चुकी है इसकी। ये चेक करो। तो अभी नई साइलेंस पैकिंग लगा देंगे और फिट कर देंगे इसको। अभी मैंने साइलेंस फिट कर दिया, पूरा चेक कर सकते हो। साइलेंस फिट कर दिया और बोल्ट ये दूसरे लगा दिए मैंने इसके अंदर। और अभी एक बार स्टार्ट करके आवाज़ चेक करते हैं। पहले की साइलेंस पैकिंग की कंडीशन चेक करो, ये थी। और अभी मैंने नई पैकिंग लगा दी है साइलेंसर की। तो अभी एक बार स्टार्ट करके चेक करते हैं कैसे। अभी चेक करो, बिल्कुल सही साइलेंट और आवाज़ हो गई। पहले फट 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 बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, अभी बिल्कुल साइलेंट आवाज़ हो गई। आवाज़ ऐसे रहनी चाहिए। पहले बहुत ज़्यादा अनइवन साउंड आ रहा था इसके अंदर। बाकी एक रबड़ है, ये भी चेक करते हैं। और एक एक्सीलेटर वायर भी इसका हार्ड है, तो वो भी मैं चेक करता हूँ। बाकी जो साइलेंसर की आवाज़ थी वो बिल्कुल अभी सॉल्व हो चुकी है इसकी, बिल्कुल प्रॉब्लम। क्योंकि साइलेंसर की पैकिंग ही ख़राब हो गई थी, इस वजह से। चेक कर सकते हो कितनी पतली हो गई है, चेक कर सकते हो। और बोल्ट भी खुल के गिर गए थे इसके, तो वो भी नहीं लगा दिए। और साइलेंस पैकिंग भी चेक कर सकते हो। अभी आवाज़ बिल्कुल ओके हो गई है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक से। जब तक के लिए बाय बाय। चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो। थैंक यू। बाकी स्टार्टिंग प्रॉब्लम बिल्कुल ओके है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। स्टार्टिंग बिल्कुल सही है, केवल एक साइलेंसर की आवाज़ ही बहुत ज़्यादा आ रही थी। तो वो पैकिंग भी अभी सही कर दी है। तो एक बार और साउंड स्टार्ट करके चेक करवा देता हूँ आपको। चेक करके स्टार्ट करके चेक करो अभी साउंड। अभी साउंड बिल्कुल ओके। पहले अनइवन साउंड आ रहा था बिल्कुल। तो ठीक है।